Hey guys, welcome or welcome back to my channel. Hope you all are doing well and are in good health. आज का वीडियो, as हम लोगों ने वोट्स लिए थे मेरे चैनल पे, that which video should I shoot next or should I share next. Mostly, I think more than 170 लोगों ने बोला है to do a summer skincare essential. Without any further wait, let's get into the video. The first product I really want to talk about is my cream, without which I cannot live at all, be it summer, be it any season, like summer, winter, rainy, whatever. I cannot live without this product. I cannot function without this product, and I've been using this product from last 2 years and my skin has been great. The first product is this. This is the Bioderma Ultraderm Cream Ultra. You must have seen this product so many times on my timeline, be it my YouTube channel, be it my Instagram account, you have seen this product all the time in my hand. Every skincare video has this product in it. I use this product day and night sometimes. Usually I use it for the daytime, but some days whenever my skin feels very dry or I want my skin to be very supple or soft, I just use this at night also. And this is one of my favorite product, and it's my summer skincare essential. It's actually my skincare essential, so yes, this is the first product. The next one is the YoGlow Enzyme Scrub. This is the product from Wishful brand by Huda Beauty. And I love this product full year. ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ summer essential है या सिर्फ winter essential है, but summers में because we use so many products, like skin care का layer होता है, cream का layer होता है, skin care के भी मैं दिन भर में 2-3 layer हो जाते हैं. So I still think that we need to remove all that dead skin, all that layer from our skin. So I use it every fortnight. Fortnight essential है, and I think everyone should use scrub according to their skin. This one is for my skin type, which is very dry, and मेरी skin sensitive भी बहुत है, dry भी बहुत है, and this is a perfect scrub for my skin and perfectly great for summers. I stay in a dry state, which is Rajasthan, and Rajasthan में weather ऐसा होता है जिसकी वजह से आपको totally पूरा dry लगता है, your lips they get very dry, they get chapped, skin हो जाती है ख़राब. So this product, it helps me a lot. इससे मुझे कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है. पूरे होल ईयर आई कैन यूज दिस प्रोडक्ट. फॉर समर्स दिस इज द परफेक्ट वन एंड डेफिनेटली माई गो टू प्रोडक्ट. यू कैन डेफिनेटली ट्राई अ स्मॉलर ट्यूब ऑफ दिस वन. मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, इसलिए मैंने बड़ा ट्यूब बाय किया है, बड़ा ट्यूब परचेज किया है. यू कैन गो विद द स्मॉलर ट्यूब. एंड नायका की सेल में इन पे डिस्काउंट ज़रूर आता है. आई परचेज दिस वन एट आई थिंक 40% डिस्काउंट और समथिंग. सो येस, definitely a byproduct. Next up we have these sheet masks. इसके लिए मुझे बहुत लोग बोलेंगे that why you use sheet masks, why you promote sheet masks, but still my skin is very sensitive and मैं जब भी sun में जाती हूँ I get red cheeks, red marks on my face sometimes. So I have to use something, and मैं इनको रखती हूँ refrigerate करके, and I can take out one of this and just put it for relaxation. तब तक मेरी स्किन भी काम डाउन हो जाती है, कुछ भी अगर रेडनेस होती है वो काम डाउन हो जाती है. दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट इज फ्रॉम जापान. माई सिस्टर गॉट इट फ्रॉम जापान, बट आई डू यूज सम प्रोडक्ट्स फ्रॉम टोनी मोली. इफ यू वॉन्ट टू ट्राई समथिंग, यू कैन डेफिनेटली ट्राई नायका स्किन केयर. दिस इज अ मस्ट इन माई समर स्किन केयर एसेंशियल, बिकॉज इससे जो ठंडक मिलती है, जो राहत मिलती है फेस को, उसका कोई मैच नहीं है. सो येस, दिस इज वन ऑफ द प्रोडक्ट. सो नेक्स्ट अप वी हैव माई आइस रोलर. I got this ice roller as a gift from someone in the mystery box, but problem ये है, ये एक बार जम जाता है उसके बाद खुलता नहीं है. ये मैंने सिर्फ एक या दो बार ही यूज़ कर पाई हूँ मैं, और ये बहुत मुश्किल से खुलता है. अभी तो मुझसे खुल भी नहीं रहा है, बिकॉज इसमें मैंने आइस जमा रखी है. आई जस्ट गॉट इट फ्रॉम द फ्रिजरेटर डायरेक्टली, बट अभी खुल नहीं रहा है. पहले तो मैंने एक दो बार यूज़ किया है और ये खुल जाता है. आज पता नहीं, बिल्कुल नहीं खुल रहा है ये. मे बी शायद मैंने पानी ज़्यादा डाल दिया है, बट आई वुड डेफिनेटली सजेस्ट यू गाइज बाइंग अ गुड क्वालिटी आइस रोलर, बिकॉज दिस हेल्प्स अ लॉट इन गेटिंग डाउन योर रेडनेस,
कुछ भी सेंसिटिव हो रहा हो स्किन उसके लिए अच्छा है, पफिनेस के लिए इट इज़ वेरी गुड. एंड आई डेफिनेटली थिंक इन समर्स यू नीड ठंडा ठंडा, एवरीथिंग ठंडा ऑन योर फेस. सो दिस इज़ अ गुड परचेज इफ यू कैन गो फॉर इट, बाय इट. एंड यस, दिस इज अ मस्ट, दिस इज एन एसेंशियल, ट्रस्ट मी गाइस, दिस इज एन एसेंशियल. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, दिस प्रोडक्ट आई डोंट नो कितने सालों से ये प्रोडक्ट देख रहे हो आप मेरे स्किन केयर एसेंशियल्स में. आई डोंट चेंज माई स्किन केयर मच एंड आई लव इट. आई लव द फ्रेगरेंस ऑफ इट. दिस इज द प्लम बल्गेरियन वैली रोज वाटर टोनर विद हाइलोरोनिक एसिड एंड आई डेफिनेटली लव दिस प्रोडक्ट. इसको तो मुझे बहुत टाइम हो गया, आई डोंट इवन रिमेंबर कब से यूज़ कर रही हूँ. दिस इज़ अ ग्रेट प्रोडक्ट फॉर पीपल विद ड्राई स्किन. यू कैन डेफिनेटली गिव इट अ ट्राई. दिस इज़ अ मस्ट बिकॉज आप बार बार मूव होते हैं, बार बार पोर्स ओपन होते हैं एंड फॉर योर पोर्स यू नीड योर टोनर. यू नीड टू टोन योर स्किन आफ्टर योर फेस वॉश. सो येस, दिस इज़ अ ग्रेट प्रोडक्ट फॉर योर स्किन. रोज़ वाटर से अच्छा गर्मी में और क्या हो सकता है. इट इज़ सेड दैट रोज़ वाटर इज़ ग्रेट फॉर समर्स. इन फैक्ट यू कैन पुट सम रोज़ वाटर डायल्यूटेड विथ मोर वाटर. टेक दिस मच ऑफ रोज़ वाटर डायल्यूटेड विथ दिस मच ऑफ नॉर्मल लाइक बिस्लरी वाटर समथिंग. Put it in a spray bottle like this and you can use it as a freshener. Whenever you are out, you can just spray it on your face. You'll feel very fresh and very good. So yes, this is another product. Moving on to the next one. So I don't use much of micellar water during summers because summers mein meri skin bahut zyada ajeeb ho jati hai. This is the first time I got some acne on my face also, and that was very strange for me because usually I don't get acne. I got one over here and one somewhere here. This one took a long time to just get out of my sight, but it's still, the mark is still there. To remove my makeup, I am using this Bioderma Sensi. One eternity later. Bioderma Sensi Biolate Soothing Makeup Remover Milk. I'm using this one. I got this in a PR. I was not very sure of using this on my face, but when I used it, I'm really happy with it. This product is a great product. If you have sensitive skin, if you have dry skin, you can definitely try this for your makeup removal. Though. If you are using waterproof mascara, it might not help. Like this product might not help with that. And for that, you will have to use an oil-based makeup remover. You can definitely take any oil-based makeup remover, or you can use bit of coconut oil or baby oil. Take it on a cotton, just put it on your eyelid, dab it for 2-3 times, and everything will be removed from the lashes. This product is great for your base and eye makeup, but not for waterproof mascara because mascara ke saath mera experience itna acha nahi tha. Acha to kya matlab, wo nikla hi nahi tha. So yes, I wouldn't suggest this for a waterproof mascara, but this is a great product to remove makeup. Also for double cleansing, I am using this product only because garmi mein hum 2-3 लेयर स्किनकेयर की लगा देते हैं, 2-3 लेयर सनस्क्रीन की हो जाती है, 1 लेयर क्रीम की हो जाती है. सो यू नीड टू रिमूव दैट एवरीथिंग फ्रॉम योर फेस बिफोर गोइंग टू बेड. सो डबल क्लेंजिंग इज मस्ट स्पेशली इन समर्स. सो यू कैन गो विद टू प्रोडक्ट्स. आई गो विद वन ऑफ दिस विच इज़ द रिमूवर मिल्क एंड द अदर वन इज माई फेस वॉश. नेक्स्ट अप वी हैव दिस प्रोडक्ट. दिस इज द रिवाइटलिफ्ट Hyaluronic Acid Hydrating Gel Cleanser. This is from L'Oreal Paris and this is my second tube. Meri MTs mein bhi tha ye product and this is my second tube. And yes, ye bahut hi gentle cleanser hai aapki skin ke liye. I do use a cleanser from Bioderma also. Ek time mein ye use karti hoon sham ke time mein and Bioderma wala main morning mein use karti hoon because that is also a very gentle cleanser. ये हाइलोरोनिक एसिड के साथ है तो ये बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करता है स्किन को. मैं डेफिनेटली ये मेरा वन ऑफ माय स्किन एसेंशियल है. नेक्स्ट अप वी हैव द ब्लैक टी यूथ एनहांसिंग क्रीम बाय इनिसफ्री. ये भी मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ. यू हैव सीन इसकी दूसरी पैकेजिंग थी पहले, बट यू हैव सीन दिस प्रोडक्ट इन माई स्किन केयर वीडियोज बिफोर ऑल्सो. इन लोगों ने पैकेजिंग चेंज करी एंड आई डोंट लाइक दिस पैकेजिंग एट ऑल. दो दिस इज अ ग्लास बॉटल
बट ये बॉटल इतनी हैवी है लाइक आई कैन टेक दिस इन ट्रैवल ऑल्सो. पर द प्रोडक्ट इज रियली ग्रेट. द प्रोडक्ट यू कैन ऑलरेडी सी दैट मैं काफ़ी ख़त्म कर चुकी हूँ. इनफैक्ट ये ख़त्म होने वाला है प्रोडक्ट. सो दिस इज द प्रोडक्ट एंड ये आई यूज दिस प्रोडक्ट एवरी नाइट, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो. बट समर एसेंशियल्स में इसलिए डाला है बिकॉज मेरा स्किन बहुत ड्राई हो जाता है इन इवन इन समर्स. लाइक इट्स नॉट जस्ट अबाउट विंटर्स समथिंग, मेरा समर्स में भी बहुत ड्राई रहता है स्किन. एंड उसके लिए आई नीड टू डू अ प्रॉपर स्किन केयर रिजीम एंड दिस इज इन माई रिजीम. येस, दिस प्रोडक्ट इज इन माई स्किन केयर एंड दिस इज वन ऑफ द एसेंशियल फॉर माई समर्स. द नेक्स्ट प्रोडक्ट यू वॉन्ट बिलीव ऑल्सो कि मैं ये प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, अभी भी यूज़ कर रही हूँ. और यू माइट जस्ट फील वेरी नॉस्टैल्जिक आफ्टर सीइंग विच प्रोडक्ट इज दिस. सो ड्यूरिंग समर्स मेरे लिप्स बहुत चैप्ड हो जाते हैं, बहुत ड्राई रहते हैं. तो मुझे रात के लिए, दिन के बेस के लिए आई नीड समथिंग वेरी मॉइस्चराइजिंग एंड दिस इज द प्रोडक्ट आई बीन यूजिंग फ्रॉम पास्ट आई थिंक 2 months एंड अभी भी ये बहुत कम खाली हुआ है बिकॉज इसमें आपको सिर्फ एक डॉट की ज़रूरत है टू यूज इट ऑन द होल लिप्स. एंड आई रियली लाइक बोरुलिन अ लॉट. बीच में बहुत लोगों ने इसको बॉयकॉट करने की भी बात की थी बट आई कैन नॉट, आई डोंट नो वाई बट आई कैन नॉट बॉयकॉट दिस प्रोडक्ट. ये बचपन से हमारे घर में रहा है, मतलब आई हैव सीन दैट ट्यूब आई डोंट नो सिंस वैन एंड वो आज तक हमारे घर में रहती है. दैट ट्यूब पुराना वाला जो आता था, आई गॉट दिस वन बिकॉज ये सिर्फ 10 रुपये का था एंड पॉट में था. आई थॉट वाई नॉट टेक दिस फॉर लिप्स एंड यस दिस इज एसेंशियल. एंड अगर आपकी भी स्किन ड्राई रहती है, आपके लिप्स ड्राई रहते हैं, देन दिस इज द परफेक्ट लिप बाम आई कैन से फॉर योर लिप्स. एंड सिर्फ 10 रुपये की आती है तो ये पॉकेट फ्रेंडली भी बहुत ज़्यादा है. And definitely it's a yes product and I definitely recommend this product to you guys for summer essentials, for your lips, for your dry chapped lips. बहुत बार हम लोग जब पानी नहीं पीते उससे भी हमारे lips बहुत dry हो जाते हैं, जलने लग जाते हैं, फटने लग जाते हैं, उसके लिए ये perfect है. So अभी जाओ और market से जाके ये product ज़रूर लेके आना because सिर्फ 10 रुपये का है एंड बहुत अच्छा है. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट प्रोडक्ट विच इज दिस सनस्क्रीन. दिस सनस्क्रीन इज फ्रॉम डॉटन की. इट्स द वाटरमेलन कूलिंग सनस्क्रीन विद SPF 50+, PA++++ एंड ब्रॉड स्पेक्ट्रम. क्या आपको ये सब चीज़ें किसी और में मिलती है? आई मीन दिस इज नॉट अ स्पॉन्सर्ड वीडियो बट ये मेरी ख़त्म होने वाली है, अभी तक हुई नहीं है ख़त्म. एंड आई ऑलरेडी हैव दीज 3 इन माई हैंड. आई एम यूजिंग दिस सनस्क्रीन आई डोंट नो सिंस वेन, शायद 1 साल तो हो गया है मुझे यूज़ करते हुए. एंड आई हैव 3 ऑफ दीज विद मी बिकॉज इनकी वेबसाइट पे ऑफर चल रहा था बाय टू गेट वन फ्री. सो आई थॉट वाई नॉट पुट इन माई हैंड एंड गेट ऑल माई सनस्क्रीन्स एट वन गो. दिस विल बी फॉर आई थिंक 4-5 months बिकॉज मेरा ट्यूब चलता है 1.5 months तक. एंड आई टोटली लव दीज सनस्क्रीन्स फ्रॉम डॉटिन की. मुझे ये भी बहुत पसंद है विच इज़ द वाइटामिन सी प्लस ई सुपर ब्राइट सनस्क्रीन वाटर लाइट फ्लूड. सो आई लाइक दिस ऑल्सो एंड आई लव दिस वन. तो इसका तो कोई मुकाबला नहीं है. आई लव दीज टू. मैंने ये इसलिए मंगाई है बिकॉज समटाइम्स यू नीड वेरी लाइट वेट एंड वाटर वाला फीलिंग वाला, इतना पतला आपको सनस्क्रीन चाहिए होता है आपके मेकअप के नीचे. सो दैट्स व्हाई आई गॉट दिस वन एंड ये तो मेरे डेली यूज के हैं. सो यस, दीज आर माय समर एसेंशियल्स. खोल के देखते हैं खुला है क्या. ओ, 2000 years later. Finally, खुल गया. और ये कभी भी अच्छे से बनती नहीं है, आई सी हमेशा यहाँ से ऐसी ही बनती है. बट आई वुड डेफिनेटली रिकमेंड यू गाइज गेटिंग दिस वन ऑफ द आइस रोलर्स फॉर योर सेल्फ बिकॉज दिस हेल्प्स अ लॉट इन समर्स. आई इधर यूज दिस और आई डायरेक्टली टेक आइस इन अ क्लॉथ एंड आई यूज इट ऑन माई फेस.
बिकॉज बहुत बार हमारी स्किन रिएक्ट कर जाती है, बहुत बार धूप से रेडनेस आ जाती है, बहुत बार पिंपल से रेडनेस रहती है. सो यू कैन डेफिनेटली टेक दिस, यूज दिस टू योर फ्लेड अप स्किन सो दैट सब कुछ सटल हो जाए, रेडनेस कम हो जाए, योर स्किन विल फील गुड एंड विल गिव यू बोनसेस फॉर यूजिंग दिस. आज की वीडियो थी हमारी समर एसेंशियल स्किन केयर एडिशन पे, जो कि मेरे एसेंशियल्स हैं, मेरी स्किन के एसेंशियल्स हैं. एंड इफ यू गाइज हैव ड्राई स्किन देन यू कैन डेफिनेटली ट्राई दीज प्रोडक्ट्स विदाउट एनी डाउट. ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, तो ऐसा कोई भी प्रोडक्ट नहीं है जो मैंने ज़बरदस्ती इसमें डाला हो. एवरीथिंग इज व्हाट आई यूज, व्हाट आई एम यूजिंग राइट नाउ. एंड यू कैन ऑलरेडी सी माई स्किन. आई वुडंट से दैट आई हैव द बेस्ट स्किन, बट इट इज़ मच बेटर देन माई यूजुअल स्किन आई हैड बिफोर, द स्किन टाइप आई हैड बिफोर, बिकॉज आई कैन सी द डिफरेंस. एंड देर आर सम प्रोडक्ट्स, इसमें से बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, सो इनको यूज़ करके ट्राई करके कोई प्रॉब्लम नहीं है. आई डेफिनेटली लिंक एवरीथिंग डाउन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. मैं सारे लिंक्स इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालने वाली हूँ, तो अगर आप लोगों को कोई भी प्रोडक्ट ट्राई करना हो, डेफिनेटली गो एंड बाय फ्रॉम देयर. चेक आउट ऑल द लिंक्स. अगर आपको इन प्रोडक्ट्स में से कोई भी प्रोडक्ट्स परचेज करने हो, ट्राई करने हो, यू कैन डेफिनेटली गो टू द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें मैं सारे लिंक्स लगाने वाली हूँ, सो आप लोग वहाँ जाइए, देखिए कौन से प्रोडक्ट्स आपको ट्राई करने हैं एंड गो टू द लिंक और परचेज कीजिए. यहाँ तक का मैं यही बोलूँगी दैट दीज ऑल प्रोडक्ट्स आर ग्रेट फॉर माई स्किन. माई स्किन टाइप इज ड्राई स्किन एंड आई लिव इन अ ड्राई स्टेट विच इज राजस्थान. एंड If you have any questions, any queries, let me know in the comment box. I'm here to answer everything up. And this is it for this video. I hope to see you in my next. Till then, bye.